दोस्तों, बंका मशीन के आज के वीडियो में है यूनुस भाई अंसारी। पिछले 17 सालों से ये एक अंसारी इंजीनियरिंग वर्क्स नाम की कंपनी बिलासपुर छत्तीसगढ़ में चला रहा है। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश और झारखंड से सटा हुआ राज्य है। बिलासपुर हमारे राजकोट शहर से 1400 किलोमीटर दूर होता है और वहां तक ट्रेन से पहुंचने में हमें 27 घंटे यानी पूरे एक दिन की जर्नी होती है। हमारे यहाँ से राकेश भाई इस कंपनी में एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जा रहे हैं और अब आप सुनेंगे मुश्किल इस मशीन में क्या थी। हमारा एक मिलिंग मशीन जिसका नाम DCM40 है, यह 2024 के मई महीने में भेजा था। आज अक्टूबर मंथ चल रहा है तो लगभग इसे 4-5 महीने हो चुके हैं। इस मिलिंग मशीन के स्पिंडल को ऊपर नीचे करने में कुछ दिक्कतें आ रही है और जब इसे ऑटो फीड में ड्रिलिंग का काम करते हैं उस वक्त ये ऑटो फीड में नहीं चल रहा। एक और मुश्किल भी है कि अगर इसके हेड को हाई स्पीड में चलाए तब आवाज बहुत करता है। देखिए तौफीक भाई, ये आपकी मशीन है टोर्नेडो। इसका साउंड एयर बॉक्स में साउंड सुनिए। और ऐसे लड़के को पकड़वा के रखना पड़ रहा है लीवर को, नहीं तो लीवर नीचे गिर जाता है। आवाज़ सुनिए, कितना ज़्यादा आवाज़ है एयर बॉक्स में। और ये लीवर को अगर छोड़ देंगे तो नीचे गिर जाता है। ये तो बात हुई कस्टमर की कंप्लेंट की, लेकिन इसे सुलझाने के लिए जब हमारे टेक्नीशियन राकेश भाई बिलासपुर पहुंचे और इन्होंने वर्कशॉप को देखा तो पता चला कि 30 फुट जितना गहरा और लगभग 15 फुट जितना वाइड इस वर्कशॉप में बहुत सारे मशीन लगे हुए हैं और मशीन इतने सारे हैं कि इस मशीनों के बीच में जगह नहीं है। उतने मशीन पे लगभग 9 लोगों का स्टाफ यूसुफ भाई अंसारी के साथ काम कर रहा है। सबसे पहले राकेश भाई को वहां जाकर के ऑटो फीड की असेंबली को खोलकर देखना था कि उसमें क्या खराबी है, कौन कौन से पुर्जे टूट गए हैं। अब आपको ये भी सवाल होगा कि यूसुफ भाई बिलासपुर में क्या काम कर रहे हैं। ऑटोमोबाइल रिपावरिंग ये एक बड़ा बिजनेस है। ऑटोमोबाइल के कई सारे पुर्जे रिपेयर करने पड़ते हैं और तभी ये पुरानी कार्स और अर्थ मूविंग मशीन्स के इंजन चलते रहते हैं। किसी हेड के अंदर लाइन बोरिंग करना, ऐसे ही इंजन की क्रैंक शाफ्ट के ऊपर मशीनिंग करना या ग्राइंडिंग करना। बेरिंग को निकालने के लिए प्रेस चाहिए, कभी इन्हें वेल्डिंग मशीन भी चाहिए। तो लेथ, ड्रिल, ग्राइंडर, बोरिंग मशीन, लाइन बोरिंग मशीन और क्रैंक शाफ्ट ग्राइंडिंग मशीन, ऐसे कई मशीन यहाँ पड़े हुए हमें दिखाई दिए। ऑटोमोबाइल रिपेयरिंग के गैरेज में आने वाले सारे पुर्जे यूसुफ भाई रिपेयर करना जानते हैं।
अब सवाल ये है कि बिलासपुर हमसे 1400 किलोमीटर दूर है और ये यूसुफ भाई हमसे जुड़े कैसे। ये बंका मशीन के वीडियो देखा करते थे और उन्हें ट्रस्ट आया। एक दिन उन्हें ज़रूरत पड़ी एक ऐसे मिलिंग मशीन की और उन्होंने हमसे बात की। कॉल के ऊपर बात करके भरोसा करके इन्होंने पैसा हमारे अकाउंट में दिया। हमने उसे मशीन भिजवा दिया। मशीन को चलते हुए 4-5 महीने हुए और उसमें रिपेयरिंग मेंटेनेंस भी आ गया। इस मेंटेनेंस को रिपेयरिंग को राकेश भाई कैसे हैंडल करते हैं और इसका क्या नतीजा निकलता है यह देखते हैं हम आगे के वीडियो में। Love's for beginners, ain't no winners. It slips through your fingers. I ain't telling no lies. So F all the drama, F the karma. Just do what you wanna. Promise you got time. Be you and keep looking forward. Don't you look backwards and you'll be fine. Come through and say what you need to. Don't let them put you down. Baby, let me tell you what it feels like. Being independent, no trouble inside. It's like magic, living like a bad bitch. 'Cause baby, you deserve the best in life. Let me tell you what it feels like. Being who's mama, yeah, treat yourself right. It's like magic, living like a bad bitch. 'Cause baby, you deserve the best in life. Come get your future. Know you wanna, she'll never betray ya. She ain't telling no lies. So break the glass ceiling, find your meaning, make truth out of dreaming. Yeah, baby, let me tell you what it feels like. Being independent, no trouble is. आप ऐसी मिलिंग, ड्रिल, लेथ, हाइड्रोलिक प्रेस, बैंडिसो मशीन, स्लॉटिंग मशीन या एसेसरीज खरीदना चाहते हैं तो नीचे दिए गए सेल्समैन के नंबर के ऊपर व्हाट्सएप या कॉल करके हमसे जुड़ सकते हैं। जब राकेश भाई ने देखा कि मशीन के स्पिंडल को बहुत नीचे तक ले लिया है और ऑटो फीड में एक्सीडेंट हो गया है तो उसने तय कर लिया कि अब ऑटो फीड की सारी असेंबली खोलकर चेक करनी पड़ेगी और उसमें लगभग आधा ड्रिल खोलना पड़ता है, एक ऑटो फीड का गियर बॉक्स और 2 वर्म और वर्म गियर में लगी हुई शेयर पिन टूट गई है या नहीं ये भी चेक करना पड़ेगा। जब मशीन ओवरलोड होता है तो अंदर शाफ्ट के ऊपर कई सारी चाबियां लगाई गई होती है और ये चाबी ढीली ढाली हो गई हो तो उसे भी फिट करना पड़ता है। You and I, we're always on the edge. We fight and make love at the same time. Would you break up just because I told you what I did last night? I recall the times you said you're sorry. I'm still not sure if you told lies. But I don't care, it's all forgotten now. We're holy when we touch anyhow. हमारे टेक्नीशियन राकेश भाई रिपेयरिंग करते वक्त वीडियो भी बनाते हैं और ये वीडियो उसने उल्टी साइड रख दिया है जिसकी वजह से वो जो काम कर रहे हैं वो हम देख नहीं पा रहे हैं, लेकिन टेक्नीशियन से ऐसी गलतियां हो जाती है। Show ya, wish for me to call you when you're turning me on. The way you telling me you wanted me down. Done it, I done this before you falling. I won't catch you, don't know I'm stalling. 'Cause you love to have them all crying. Calling be sweet, telling me you need me. But I'm from a city that's high school. I give them this anymore, I go. 'Cause you a bad man, you she don't love man, you she break hearts real fast like. अब राकेश भाई ने देखा कि यह ड्रिल मशीन 4-5 महीने से चल तो रहा है तो लगे हाथों इसका
पूरा ग्रीस निकाल के नया ग्रीस भर देते हैं, और अगर ऐसा कर दे तो शायद इसकी जो आवाज है वह भी कम हो जाए। Come on, wanna swim down to the deep end. Wanna know all my secrets, honestly. Can you keep it real? 'Cause honestly, I can tell that you're real fond of me. Baby, don't be shy. I can see it in your eyes. I've been running around. Too bad, I've been sticking out your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stand it how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad, I've been sticking out your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stand it how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Take it, baby, baby, I ain't scared to take it. Oh, and maybe when I take it, oh, I feel it coming down too strong. 'Cause I want ya, and it's hard to resist 'cause I need ya. And it's hard, baby, yeah, 'cause I believe ya. Hold me tight, holding on tonight. Holding a couple, get to your clean and proper. Way I move, ain't no weekend lover. You gon' have me on your mind forever, ever. Thanks, baby, turn it down like a sweet and ready. Go slow. अब बारी है ड्रिल मशीन के स्पिंडल की। स्पिंडल को जब नीचे उतारे और ऊपर करे तो एक स्प्रिंग से टेंशन दिया जाता है, और ये टेंशन स्पिंडल को अपने आप ऊपर धकेल देता है। इसे कैसे सेट किया जाता है यह भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और स्पिंडल और एक नए मशीन को जिस तरह से हम यहाँ अपनी फैक्ट्री में स्पिंडल को सेट करके देते हैं, वैसे ही राकेश भाई ने वहां पर स्पिंडल को सेट कर दिया। Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smokers in the bathroom. इस कंपनी के मालिक यूसुफ भाई यहीं पर बैठकर इस मेंटेनेंस को देख रहे हैं, और जब ड्रिल रिपेयर हो गया तो उनका ऑपरेटर इसे चेक कर रहा है। मुझे लगता है कि अब उन्हें ड्रिल चलाते वक्त संतुष्टि होगी, और अगर आप बिलासपुर के आसपास है तो यह बात इन्हें पूछ भी सकते हैं। अगर आप ऐसी मिलिंग कम ड्रिलिंग या लेथ ऐसी कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो यूसुफ भाई से एक बार सलाह मशवरा करके बंका के प्रोडक्ट और उनकी सर्विस के बारे में पूछ लेना चाहिए। अगर आपके कोई सवाल है, आपकी कोई कमेंट है तो नीचे लिख सकते हैं। ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद, आप जुड़े रहे हमारे इस वीडियो में अंत तक।